हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे लिवोलिन 1 mg सिरप के बारे में। इसको मेनली छोटे बच्चों में इस्तेमाल किया जाता है। यह सिप्ला कंपनी के द्वारा बनाया गया है और इसमें एक्टिव कंपोनेंट लीवोसल्ब्यूटामोल है। इसमें आपको 5 ml में 1 mg मिल जाएगा और आप जानते हैं यह शेड्यूल एच ड्रग है और आप इसको बिना डॉक्टर या पेडियाट्रिक्स की सलाह के अनुसार अपने बच्चे को नहीं दे सकते हैं। इसका यूज़ गले में गड़गड़ाहट की आवाज़ आना, गले में दर्द होना, छोटे बच्चे के बलगम जम जाना, अस्थमा और COPD में किया जाता है। यह हमारे एयरवेज को खोल देता है जिससे कि कोई भी आसानी से सांस लेके अपना दैनिक जीवन का काम कर सकता है। इसको आप 2.5 से 5 ml दिन में 2 बार अपने डॉक्टर या पेडियाट्रिक्स की सलाह अनुसार दे सकते हैं। डॉक्टर आपके बच्चे की वेट, एज और प्रॉब्लम की सीवियरिटी के अनुसार इसकी डोज को कैलकुलेट करेंगे। अगर बच्चे के अंदर आपको कोई भी साइड इफ़ेक्ट दिखते हैं जैसे कि रैशेस उसकी स्किन पे हो जाना, पेट में, एब्डोमेन में दर्द होना या लीवोसल्ब्यूटामोल के साल्ट से एलर्जी है तो आप अपने डॉक्टर से सलाह करें। प्लीज़ डू नॉट ओवरडोज एंड कंसल्ट योर डॉक्टर। थैंक यू।